सो हेलो गाइज, आज की वीडियो में हम लोग बनाने जा रहे हैं एक बहुत इनक्रेडिबल स्लाइम। तो चलो जल्दी से बनाते हैं। एंड सबसे पहले मैंने लिया है ये वाली ग्लू। एंड मैंने ग्लू इसके अंदर बोल के अंदर डाल लिया है। फिर उसके बाद उसे मिक्स करा। फिर उसके बाद मैंने करा इसके अंदर बॉडी वॉश ऐड। फिर बॉडी वॉश के बाद मैंने ऐड कुछ नहीं करा, इसे मिक्स करती रही और ऐसे ऐसे करती रही, क्योंकि आप ये 30 सेकेंड्स पूरा करना है। और फिर उसके बाद आप लोगों को नेशनली ऐड करना है ग्लिटर। यस, वाह कितनी अच्छी बन जाएगी। फिर इसके बाद जो है ना, मैं आपको लास्ट में प्रूफ भी दिखाऊंगी कि इससे खेल भी सकते हैं। मेरे को थोड़ा सा और ग्लिटर डालना चाहिए, क्योंकि इसमें से इतना अच्छा ग्लिटर का वो नहीं आ रहा है। एंड अब हम डालेंगे इसमें एक्टिवेटर। एंड एक्टिवेटर सबसे पहले आप लोगों को 5 ड्रॉप्स डालनी है। ये एक्टिवेटर तो डल ही नहीं पा रहा। ऐसे ही डाल देते हैं। कुछ ज़्यादा ही डल गया शायद से, पर इट्स ओके। गाइस वाओ, बन रही है थोड़ी सी। वाओ ये एंड गाइज, आप लोगों को पता है मैं स्लाइम सेल भी करती हूँ। एंड मेरे बहुत ज़्यादा अच्छे खासे पैसे आ गए हैं भाई, मेरी तो कमाई हो गई। चलो फिर अब हम लोग बस और एक्टिवेटर डालना है, अगर आपके अभी तक बनी नहीं है। और आप लोगों को बताऊँ तो मैं आप लोगों को क्या चाहिए स्लाइम बनाने के लिए। एक फ्यूम ग्लू जो कुछ इस तरह से दिखती है वो चाहिए, एक्टिवेटर चाहिए, बॉडी वॉश चाहिए और ग्लिटर चाहिए। भाई मतलब भाई मतलब निकाल रही है भाई, मतलब आप लोगों को स्लाइम लिटरली इतनी अच्छी लगेगी ना कि भाई मतलब वाओ है बस। ये मेरा भाई भी आ चुका है एंड अपने दोस्त को सेंड कर रही है ये वीडियो। होशी एंड गाइस, स्लाइम बेचने वाली है स्कूल, अपने स्कूल में स्लाइम बेचती है। जाओ। एंड गाइस, कुछ इस तरह की स्लाइम हमारी रेडी हो चुकी है। वाओ जस्ट, और इतनी स्ट्रेची हो गई है ना, बताया था बबली हो जाएगी। तो बाय, अगर वीडियो अच्छी लगी तो बाय, एंड सब्सक्राइब तो ज़रूर कर देना। बाय।